अगर आप भी मेरी तरह खाँस-खाँस के तंग आ चुके हैं, मौसमी असरात को मुकम्मल तौर पे अपनी ज़िंदगी से बाय-बाय करना चाहते हैं और डॉक्टर की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, तो यह कहवा ज़रूर ट्राई कीजिएगा। करना आपने सिर्फ़ ये है कि 1 लीटर पानी लेना है, उसमें चंद अदरक के टुकड़े, चंद लहसुन के टुकड़े, थोड़ी-सी मुलैठी, थोड़ा-सा छोटी इलायची के दाने, 1 दालचीनी का टुकड़ा और थोड़ी-सी हल्दी, ये सब शामिल करके आपने इसको अच्छी तरीके से पकाना है। जब आप इसको अच्छी तरीके से पका लेंगे तो समझिए आपका नज़ला ज़ुकाम मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो जाएगा। इसको दिन में 2 दफ़ा ज़रूर इस्तेमाल करें।